गज्जू हाथी आराम कर रहा है। अचानक गज्जू हिक हिक, अरे ये क्या, हिक। जंगल के जानवर चौंक जाते हैं। बंदर डरते हुए, अरे गज्जू को क्या हो गया। खरगोश, लगता है उसे बहुत तेज हिचकी आ रही है। गज्जू हिचकी के बीच में, कोई, हिक, मेरी मदद करो, हिक। तोता, हिम्मत से, गज्जू भाई, एक ट्रिक है, 10 से 1 तक उल्टा गिनो। गज्जू, ठीक है, 10, 9, 8, 7। धीरे धीरे हिचकी बंद होती जाती है। गज्जू, तोते भाई, तुमने तो कमाल कर दिया। तोता मुस्कुराते हुए, जब समझदारी से काम लो तो बड़ी से बड़ी हिचकी भी भाग जाती है।